أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Okay, inshallah ta'ala, today Surah An-Nas is the surah we are going to do, or in continuation with Surah Al-Falaq. So we'll jump right in, inshallah ta'ala, taake jo hai hum jo iski jo explanation hai uske we can quickly go to it. So أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس, من الجنة والناس. Okay, inshallah ta'ala, starting with the word by word meaning. قل أعوذ برب الناس. قل say, ki Allah ta'ala ki taraf se hukum hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko, or whoever recites the surah, to say this. Take a second, let me mute everyone. أعوذ, I seek refuge, یعنی میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں یا آتا ہوں. برب الناس, بی جو ہے وہ حرف جر ہو گیا ساتھ, کہ اللہ کی پناہ میں یا ان, اور رب جو ہے means lord, اور الناس کا کیا مطلب ہے کہ انسان. اوکے, دین ملک الناس, ملک کسے کہتے ہیں, بادشاہ کو کہتے ہیں ملک الناس. تو ناس جو ہے اگین مین کائنڈ, دیٹ دا کنگ آف دا مین کائنڈ, کہ کس کی پناہ میں آ رہے ہو, ایک تو رب الناس, پھر ملک کے ناس, دا کنگ آف دا مین کائنڈ اللہ سبحان تعالی, اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کے بعد کیا ہے, الہ الناس. الہ الناس کا مطلب ہے دا گاڈ. الہ کسے کہتے ہیں, کہ گاڈ آف دی مین کائنڈ, الہ, معبود, جس کی عبادت کی جائے, جس کے علاوہ کوئی اور ذات نہیں ہے کہ جس کی عبادت کی جائے, تو الہ الناس. ابھی ہم ڈیٹیل میں کریں گے, میں چاہ رہی تھی میں ورڈ بائی ورڈ میننگ رہنا جائے, اس لیے میں اس کو جلدی جلدی پہلے کور کر لے رہی ہوں. پھر اس کے بعد جو آیت ہے وہ ہے من شر, تو ہم نے تین دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام پکارا, رب الناس, ملک الناس, الہ الناس, اور اب کس چیز سے پناہ لی جا رہی ہے, من شر الوسواس الخناس. من کیا ہے, فرام, شر کسے کہتے ہیں, ایول کو کہتے ہیں, اور وسواس, دا ون ہو وسپرز, وسوسہ ہوتا ہے نا, تو وسوسہ ڈالنے والی جو ذات ہے وہ وسواس, الف جو فاعل ہے, تو وسواس الخناس. خناس جو ہے وہ ڈسکرپشن ہے, دا ون ہو وڈراز. تو وسوسہ, تو جو ٹاپک ہے آج کا وہ تو ہم بہت ڈیٹیل میں کور کریں گے. خناس کسے کہتے ہیں, خناس کا جو اگر آپ اس کا the one who retreats back, تو خناس is the one who retreats back or draw back, مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایس شیطان کی طرف ہی اشارہ ہے, اس کی ایک پراپرٹی بتائی جا رہی ہے کہ وہ خناس ہے. خناس کا کیا مطلب ہے, کہ وہ اٹیک کرتا ہے, پھر وہ چھپ جاتا ہے, اور وہ پھر اٹیک کرتا ہے. To retreat, to recede, draw back, retire and hold back, retreat, تو اس کو اسے کہتے ہیں خناس. ٹھیک ہے, تو کوئی جیسے آپ کوئی موویز میں وغیرہ میں نہیں دیکھتے, کوئی کسی کو چیز کر رہا ہوتا ہے اور وہ چھپ کر چیز کر رہا ہوتا ہے, اور وہ نکلتا ہے اٹیک کرتا ہے, اور پیچھے والا مڑ کے دیکھتا ہے تو اس کو نظر نہیں آتا, اور وہ پھر چھپ جاتا ہے دیوار کے پیچھے, اور وہ پھر اٹیک کرتا ہے. تو یہ امیج ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیا ہے, کہ جو وسوسہ ڈالنے والا جو شیطان ہے وہ خناس ہے, وہ اس طریقے سے, اس کی یہ اسٹریٹجی ہے, وہ اس طرح سے وہ بار بار کے چھپ کر جو ہے وہ حملہ کرتا ہے,
और जो तफसीर में अब आगे जो हम स्टडी करेंगे वो ये आएगा कि जो जिक्र जो होता है अल्लाह ताला की, जो रिमेम्बरेंस होती है, जब अल्लाह ताला की रिमेम्बरेंस आती है, अल्लाह का जिक्र होता है, तो ये शैतान जो होता है ये निकल कर जो है भागता है। ठीक है, तो ये तो वर्ड बाय वर्ड हम अभी मीनिंग करें। सो मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, तो ये हमने कहा कि हम पनाह जिससे ले रहे हैं वो कौन है, शर्रिल वसवासिल खन्नास से, कि उसके शर से जो वसवसा डालने वाला शैतान है जो बार बार छुप कर जो है हमला आवर हो रहा है। ठीक है, इतनी बात इस आज तक हमने वर्ड बाय वर्ड मीनिंग जो है वो कर लिया, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। फिर उसके बाद उसकी दो जो कैरेक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं, अल्लदी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, द वन हु विस्पर्स इन द हार्ट्स ऑफ पीपल। तो अल्लजी इज द वन, युवस्विसु ही इज द वन हु विस्पर्स, लाइक वो है वसवसा डालने वाला, फी इन हर्फ जर हो गया, सुदूर जो है सदर की जमा सुदूर, ब्रेस्ट और द चेस्ट ऑफ पीपल, लाइक यू नो के इंसान का जो सीना होता है जो सामने का जो है अन्नास के उसमें वो विस्पर करता है, मिनल जिन्नति वन्नास, चाहे वो जिनों में से हो चाहे वो इंसानों में से हो। मिन क्या है, फ्रॉम हो गया, और जिन जो है वो एक मखलूक है आपको मालूम है, और अन्नास जो है के इंसान। ठीक है, तो ये जो है इसका वर्ड बाय वर्ड मीनिंग है। नाउ लेट्स गो इन टू द डिटेल ऑफ द सूरा। तो स्टार्टिंग फ्रॉम कुल आऊज़ु बि रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास। ठीक है, कुल आऊज़ु बि रब्बिन नास कि मैंने हमने पना ली अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला के साथ, लेकिन अल्लाह ताला के तीन नामों का जिक्र किया गया है, एक रब्बिन नास, फिर मलिकिन नास और इलाहिन नास। नाउ इफ यू गो बैक टू द प्रीवियस सूरा जो हमने कुल आऊज़ु बि रब्बिल फलक की थी, उसके अंदर आपने देखा था कि हमने अल्लाह ताला को पुकारा था, हमने कहा था कुल आऊज़ु बि रब्बिल फलक, अल्लाह ताला का जो नाम जिस रेफरेंस से लिया गया था कि वो रब्बुल फलक है, ही इज द लॉर्ड ऑफ द डे ब्रेक, और हम ये डिटेल में मीनिंग कर चुके हैं कि इट इज नॉट लिमिटेड टू डे ब्रेक, डे ब्रेक इज एन एस्पेक्ट ऑफ अल्लाह सुभान व तआला की, कि अल्लाह ताला जो है वो अल फालिक है। नाउ वहां पर हमने एक दफा अल्लाह सुभान व तआला को पुकारा था और किन चीजों से पनाह ली गई थी, मिन शर्रि मा खलक, इविल ऑफ व्हाटएवर ही हैज क्रिएटेड, व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, के जो इविल ऑफ द डार्क नाइट व्हेन इट पेनिट्रेट्स, जब रात का अंधेरा जो होता है वो सेट इन करता है, और फिर व मिन शर्रि नफ़साति फिल उक़द, फ्रॉम द इविल ऑफ द वुमेन हु ब्लो ऑन द नॉट्स, ऐसे लोग जो कि इस किस्म के आमाल करते हैं उनके शर से पनाह ली गई थी, व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, and from the evil of the envier when he envies. So maine aapko bataya tha ki ye puri ki puri surah jo hai it is about taking in protection from things jo ke alimul shahada mein maujood hain, lekin still they go from dark to darker, like min sharri ma khalaq se humne shuru kiya tha ki har cheez ke shar se, phir uske baad aur cheeze jo chup gayi ki jab andhera hua, और अंधेरे में चीजें आपको पता है ऑल्डो वो मौजूद हैं लेकिन हमारी परसेप्शन से चीजें जो होती हैं वो बाहर चली जाती हैं, तो उसका हमने जिक्र किया था। फिर उसके बाद ऐसे लोग जो ऐसे आमाल कर रहे हैं, अब उनकी फूके और उनके आमाल लोगों को नजर तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन बहरहाल ये चीजें मौजूद हैं आलम शहादा में। और उसके बाद जो सबसे हिडन चीज जो हमने की थी कि हम उस पर गए थे कि किसी इंसान के दिल में जो है हसद मौजूद है, और उस हसद के शर से हम जो है पनाह मांग रहे हैं। तो जहां से सूरा शुरू हुई थी मैंने बताया था वो कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कि अल्लाह सुभान व तआला जो है वो फालिकुल हब्बी व नवा है, कि एक बीज जो है उस वो जब स्प्राउट करता है तो उसकी रुबूबियत, उसका स्प्राउट करना, उससे प्लांट एक जर्मिनेट जो होता है उसका वो रब है। इसी तरह से इंसान के दिल के अंदर जो एक कोई ईविल सीड आ गई है हसद की, वो जब स्प्राउट करेगी और उसके नतीजे में जो कुछ भी शर जो है दुनिया में फैलेगा, अल्लाह सुभान व तआला से हम प्रोटेक्शन मांग रहे हैं कि अल्लाह ताला हमको पनाह दे उस और तो जहां से सूरह शुरू हुई थी और वहीं पर मतलब हर तरह की चीज जो है वो अल्लाह ताला की रुबूबियत में हम जो है वो पनाह मांग रहे थे, और रब्बुल फलक का हमने जिक्र किया था। इन कंट्रास्ट टू दिस, नाउ दिस सूरह
सूरतुल फलक ये आलिम शहादा में जो चीजें हैं वो मौजूद हैं, ऑल्दो ये छुपती चली जा रही हैं, छुपती चली जा रही हैं। और जस्ट बिकॉज चीजें आलिम शहादा में, जरूरी नहीं कि हमारी नॉलेज जो है उसका अहाता कर सके। तो ये तमाम चीजें उस रेल में आती हैं। अब जो है सूरा का प्रोग्रेशन जो हुआ है ये है टुवर्ड्स द वसवसा, इंसान के अंदर इंक्लिनेशन जो इविल इंक्लिनेशन है, चाहे वो शैतान की तरफ से हो या इंसान की नफ्स की तरफ से हो, उनकी तरफ ये चीजें जो है उनकी तरफ जो है उनसे पनाह मांगी जा रही है। दैट इज द थीम ऑफ द नेक्स्ट सूरा। तो वी हैव गॉन फ्रॉम आलिमुल शहादा से अब हम आलिमुल गैब की तरफ और जा रहे हैं कि ऐसी चीजें जो हमसे ज्यादा छुपी हुई हैं लेकिन हमारे अंदर हैं, दे आर इनसाइड अस। तो अगर कोई चीज हमारे अंदर है तो वो हमसे ज्यादा, हमसे अल्लाह सुब्हान तआला की जात है जो अलीमुम बिज़ाति सुदूर है, जो के तमाम दिलों के और जो राज को जानती है। तो हम अल्लाह सुब्हान तआला से अब प्रोटेक्शन मांग रहे हैं। और यहाँ पे हमने अल्लाह ताला को एक बार पुकारा था और हमने इन तमाम चीजों से पनाह ली थी। इन कंट्रास्ट टू दिस, यहाँ पर अल्लाह ताला को हम कई दफा पुकार रहे हैं, रब्बिन्नास, मलिकिन्नास, इलाहिन्नास। तो इससे हमें ये पता चला कि जिसे कहते हैं ना कि जब आप किसी को बार बार पुकारते हैं, किसी को आप बार बार पुकारते हैं कि या रब, आप रब हैं, आप मालिक हैं, आप इलाह हैं, तो हमारी इल्तिजा की शिद्दत बढ़ गई है। और हमारी इल्तिजा की शिद्दत जो बढ़ गई है उससे हमें इस चीज का अंदाजा होता है कि ये जो हम अब जो दुआ करने के लिए जा रहे हैं ये हमारे लिए ज्यादा क्रूशल है, क्योंकि अब हमें अपना ईमान को जो है वो सेफ गार्ड करना है। और ईमान इज द मोस्ट प्रेशियस थिंग जिसके ऊपर हमारी दायमी जिंदगी का जो है इन्हिसार है हमारी, राइट। सो देयरफॉर अल्लाह सुब्हान तआला को हमने पुकारा। सबसे पहले हमने कहा कुल आऊज़ु बि रब्बिन नास, अल्लाह सुब्हान तआला को हमने कहा कि या रब, आप जो है रुबूबियत का हमने वास्ता दिया कि ही इज द क्रिएटर, ही इज द लॉर्ड, ही इज द मास्टर। अल्लाह सुब्हान तआला इसको तमाम ओनरशिप बिलोंग करती है। अल्लाह सुब्हान तआला सस्टेनर है, प्रोवाइडर है। किसी चीज का इर्तिका होना, लाइक कोई चीज जो है इट कम्स इनटू एग्जिस्टेंस एंड इट गोज थ्रू इट्स लाइफ स्पैन, और कोई चीज को उसके पूरे स्टेजेस के थ्रू गुजार के जो है वो पूरी की पूरी जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो रब की है कि वो उसको किस तरीके से नर्चर करता है। जिस तरह से एक हम बच्चों को अपने पालते हैं, या एक कोई माली होता है एक प्लांट को ग्रो करता है एक सीड से, और किस तरह से वो फलता फूलता है और दरख्त बन जाता है। तो अल्लाह सुब्हान तआला की रुबूबियत का हमने वास्ता दिया कि या रब, आप हमारे रब हैं, आप हमारे रब हैं। तो हम अल्लाह सुब्हान तआला की रुबूबियत का अल्लाह ताला को वास्ता दे रहे हैं। सेकंड थिंग, मलिक के नाज, दैट ओनरशिप जो है हमारी जो है वो आप ही को बिलोंग करती है। वी आर टोटली सबमिटिंग आवरसेल्फ कि या रब, ये हम किसी किस्म के की गलत फहमी में ना रहे, हम टोटली जो है आप ही को बिलोंग करते हैं। जो अल्लाह ताला को अपनी मिल्कियत, अपनी दिल की मिल्कियत, अपने इंसान के अंदर जो हमारी जो स्पेस है उसकी मिल्कियत दे रहे हैं कि इंसान अपने जुल्म से खुद महफूज रह सके। तो मलिक के नाज, फिर उसके बाद अल्लाह ताला, आप हमारे इलाह हैं। इलाह का ताल्लुक किस चीज से है? इलाह का ताल्लुक जो है उबूदियत से है, दैट वी सबमिट आवरसेल्व्स टू अल्लाह सुब्हान तआला कि हम अल्लाह ताला की हम इबादत करते हैं। अब इबादत है क्या? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। बाय द वे यही तीन कॉन्सेप्ट जो हैं आपकी सूरतुल फातिहा में भी आते हैं। जैसे आप कहते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो रुबूबियत का कॉन्सेप्ट तो सूरतुल फातिहा इज इन सीरीज, इसके बाद जो है कुरान जहां पर खत्म होता है वहीं पे शुरू होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, फिर आप क्या कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, के तमाम मिल्कियत अल्लाह ताला को ही बिलोंग करती है। और जब हम कहते हैं इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन, तो ये तो उलूहियत जो है, जो अल्लाह सुब्हान तआला इज द ओनली वन ओनली डीटी वर्दी ऑफ वर्शिप, तो वो कॉन्सेप्ट जो है इलाही नास के अंदर जो है आ जाता है। नाउ मैं कह दी कि उबूदियत कहते किसको कहते हैं। उबूदियत जो है असल में टू अंडरस्टैंड कोई, दिस इज द रियलिटी ऑफ आर सोल्स, हमारी जो हकीकत है एग्जिस्टेंस की वो उबूदियत है, चाहे हम उसको माने चाहे हम ना माने।
हम अगर हमारी पूरी की पूरी जो जात है जो सेंटर करती है वो अल्लाह सुबहानु ताला की जात के गिर जो है महवर करती है, लाइक हमारी पूरी की पूरी जो हकीकत है, एक एक हमारा ऑर्गन, एक एक सेल जो है वो अल्लाह ताला की सबमिशन में है। हम दर्जा ब दर्जा जिंदगी में जो है गुजरते जा रहे हैं, एक एक सेल हमारा जो है जिस तरह से इट इज ग्रोइंग, इट इज कमिंग टू एन एंड ऑफ इट्स साइकिल और उसके बाद एक दूसरा सेल जनरेट होता है। तो कितने सेल्स हैं आपके ब्रेन में, कितने सेल्स हैं आपकी किडनी में, लंग्स में, तमाम के तमाम अल्लाह की उबूदियत पे जो अल्लाह ने उनकी डेस्टिनी रखी है उसके ऊपर चल रहे हैं। सिर्फ अल्लाह सुबहान ताला ने एक इंसान को फ्री विल दी है टू बी एबल टू अंडरस्टैंड द रियलिटी के अपनी हकीकत नफ्स को, अपनी हकीकत जात को इंसान पहचान सके और उस हकीकत को का एतराफ करके अल्लाह ताला के सामने झुक सके। ये जो है उबूदियत है। उबूदियत कोई ऐसी चीज नहीं है कि कोई हम समझते हैं कि जैसे हम कभी किसी के लिए कोई चीज करते हैं तो समझते हैं कि हम किसी को कोई फेवर कर रहे हैं, ये कोई हम फेवर नहीं कर रहे हैं, ये हम सिर्फ उस हकीकत का एतराफ कर रहे हैं जिसमें हम ऑलरेडी मौजूद हैं, जिसमें हम ऑलरेडी मौजूद हैं कि अल्लाह सुबहान तआला हमारा इलाह है, हम उसी के पास से आए हैं और उसी के पास हम वापस जा रहे हैं। तो ये हमारी जो है ये हकीकत है। तो अल्लाह सुबहान तआला से हमने कहा कि या रब हम जो है आपको आपकी रुबूबियत का वास्ता देखते हैं, आप हमारे मालिक हैं और आपकी उलूहियत का वास्ता देते हैं। तो तीन वास्ते दिए गए और एक चीज से पनाह मांगी गई, जबकि पिछली सूरा में जो हमने कवर की थी तो एक दफा अल्लाह ताला को पुकारा था और कितनी चीजों से पनाह मांगी गई थी। तो इससे हमें ये पता चलता है कि दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम किससे पनाह मांग रहे हैं? मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, फ्रॉम द evil whisperer who withdraws when Allah's name is pronounced, ke min sharril waswasil khannas, aur ye kya karta hai ke allazi yuwaswisu fi sudurin nas, the one who whispers in the hearts of people, jo ke insano ke dilon ke andar ya insaan ke chest ke andar jo hai whisper karta hai, waswase dalta hai, min al jinnati wan nas, chahe wo jin mein se ho aur chahe wo insano mein se ho, ठीक है, यानी हमारे अंदर ऐसे थॉट्स इंट्रोड्यूस करना कि वो थॉट्स जो होते हैं उनका एक रिकरिंग पैटर्न है और उस चाहे ये इंसान वो थॉट्स डाले, कोई और इंसान है आपके दिल में आके वो बीज डाले, या फिर क्योंकि इंसानों में भी शैतान बन जाते हैं, या फिर शैतान जो बाय इटसेल्फ अल्लाह ताला ने एक है कि हर इंसान के साथ एक शैतान लगा हुआ है, वो शैतानी वसवसे हैं। नाउ अब जो हमें जो चीज जो फोकस करनी है, वी विल कम बैक टू इट इन आई एम ट्राइंग टू एस्टैब्लिश अ बेस कि मैं ये चीज आपको एक्सप्लेन कर सकूं। आप इस आयत के ऊपर नोट करें, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, के वो वसवसा डालता है कहां पे, सुदूरिन नास पे। तो लेट्स फर्स्ट फाइंड आउट कि ये सुदूरिन नास की जो है इंपॉर्टेंस क्या है और उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे कि वसवसा क्या होता है। ओके और फी सुदूर इन्नास, ओके सुदूर का जो वर्ड है सदर, इट इज इट मींस चेस्ट, ठीक है, और फिर उसके बाद जो है इट आल्सो मींस द एसेंशियल पार्ट ऑफ अ थिंग। तो सदर आपको पता है, सदर हमारे पास किसको कहते हैं, प्रेसिडेंट को कहते हैं, लीडर और हेड ऑफ अ नेशन। लेकिन इसका जो रूट वर्ड है सदरा यस दुरु, इट मींस टू कम बैक, टू रिटर्न, लौटना, वापस आना, ठीक है। और ये कुरान में भी इस मीनिंग में आया है कि सूरतुल ज़लज़ला में यौम इज़ी यस दुरुन नासु अश्तातल ली यरौ आमालहुम, दैट डे यानी क़यामत के दिन का जिक्र किया जा रहा है, द पीपल विल कम बैक, यानी लोग वापस आ जाएंगे इन डिफरेंट ग्रुप, अश्तात लियुरव आमालहुम, ताकि वो अपने आमाल जो है वो देख सके। तो जस्ट टू एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ द वर्ड आई हैव पुट दिस आया कि असल जो सदर का जो मतलब ये होता है टू कम बैक। और फिर किसी चीज का जैसे हमारे शहर में कहते हैं ना कि कराची में सदर, सदर डाउन टाउन को कहते हैं क्योंकि वो एक ऐसी जगह है कि जिससे पूरे शहर की नब्ज जो है आप टटोल सकते हैं कि क्या बिजनेस हो रहा है, क्या लोगों की आमद और रफ्त है, क्या एक्टिविटी हो रही है, तो उसे सदर कहते हैं, राइट, इट इज अ सेंट्रल प्लेस। इसी तरह से
जो सदर जो है इंसान का, अगर आप फिजिकल बॉडी को देखें, चेस्ट को आप देखें, तो चेस्ट में जो है वाइटल ऑर्गन्स हैं आपके, हार्ट तो है ही है, लंग्स भी हैं, तो वहां पर क्या हो रहा है कि एवरीथिंग रिटर्न्स टू इट, जो ब्लड जो सर्कुलेशन होती है वो उधर जो होती है वो रिटर्न होती है, और जो प्योर ब्लड होता है वो जो है किस तरह से प्योर ब्लड और इम्प्योर ब्लड, ये पूरी की पूरी जो होती है वेन्स और आर्टरीज के बीच में जो है पूरी सर्कुलेशन होती है, लेकिन इट्स अ पॉइंट ऑफ रिटर्न। इसी तरह से जो लंग्स हैं, लंग्स के अंदर क्या है आपका, पूरा ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो है एक्सचेंज हो रहा है, और लंग्स के ऊपर जो है जिंदगी का इन्हिसार है। इसी तरह से दिल के ऊपर भी जो है जिंदगी का इन्हिसार है। जाहिर है ये बहुत वाइटल ऑर्गन्स हैं जो कि चेस्ट के अंदर है, ये फिजिकल बॉडी है, और फिजिकल बॉडी जो है वो उसके डायमेंशंस हैं कि अगर जो है कोई ऑक्सीजन किसी की कम हो जाए, अगर लंग्स काम, अगर आपने ऑक्सीजन रोक दी तो ऑब्वियसली, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड का बिल्डअप हो जाए, यू कैन नॉट गेट रिड ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, तो इंसान खत्म हो जाएगा, जिंदगी उधर ही खत्म हो जाएगी। दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड वाइटल ऑर्गन्स। इसी तरह से जो है आपके जो है हार्ट है, हार्ट की सर्कुलेशन के ऊपर पूरी की पूरी जो है वो बॉडी डिपेंडेंट है, और अगर हार्ट को ही ब्लड सप्लाई रुक जाए, जो कि कोरोनरी आर्टरी जो डिजीज होती है, तो फिर वो हार्ट भी फंक्शन करना जो है वो खत्म हो जाएगा। तो पता चला कि यहाँ पे जो फिजिकली भी जो है वो वाइटल ऑर्गन्स मौजूद हैं, लेकिन सबसे बड़ी जिंदगी जो है, जो इंसान की हमेशा की जिंदगी है, उसका दारोमदार भी जो है वो इंसान के सदर में है। अब इस आप सूरह ज़ुमर की इस आयत के ऊपर आए, अफमन शरह लहु सदरह लिल इस्लाम फहुव अला नूर मिन रब्बिह फवैलुल लिल क़ासियत क़ुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह उलाइका फी ढलालिम मुबीन। सो आई आस्क अबाउट अ पर्सन हुज हार्ट अल्लाह हैज ओपनड अप, या इन चेस्ट अल्लाह हैज ओपनड अप फॉर इस्लाम, एंड कॉन्सिक्वेंटली ही प्रोसीड्स इन अ लाइट फ्रॉम हिज लॉर्ड। सो can he be equal to the one whose heart is hardened? So woe to those whose hearts are too hard to remember Allah, those are wandering in open error. Okay, ayat mein kya baat ki ja rahi hai ki wo shakhs ke jiska sharh-e sadr Allah taala ne ata kar diye. Ab ye pata chal raha hai ki jis tarike se hearts aur lung aapke maujood hain, dil aur lungs aapke jo maujood hain aur us pe zindagi ki का इन्हिसार है, इसी तरह से इंसान की एक रूहानी जिंदगी भी है, एक स्पिरिचुअल डिमेंशन भी है, और उसका इन्हिसार जो है वो अल्लाह सुबहानहू ताला की तरफ की अल्लाह की रुबूबियत है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ इल्म है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ नूर है जो कि इंसान के सीने में होता है। वो नूर से जो है इंसान जो है यू आर एबल टू सी थिंग्स। इसकी एग्जाम्पल इस तरह से है कि जैसे बिल्कुल अंधेरा होता है ना, और फिर लाइट आती है, और लाइट आने के बाद हर चीज जो होती है वो बिल्कुल क्लियर हो जाती है, हर चीज, आपको नहीं पता होता कितने दरख्त हैं, कहाँ पर क्या है, और जैसे ही लाइट आती है हर चीज को एक नई जिंदगी मिल जाती है, और नई जिंदगी हर लिहाज से जिंदगी मिल जाती है। आपको होता है लाइट की वजह से प्लांट्स की फोटोसिंथेसिस होती है, तो लाइट जो है फिजिकल वर्ल्ड में यू आर एबल टू सी थिंग्स क्लियरली, और लाइट की वजह से जो है इंसान जो है उसकी तमाम की तमाम जो है यू आर एबल टू सी थिंग्स क्लियरली, और उसी रोशनी के की वजह से ही जो है प्लांट्स की जो है फोटोसिंथेसिस होती है। तो फिजिकल वर्ल्ड में भी लाइट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ ये जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से नूर है कि अल्लाह सुबहान ताला ने जो इंसान को भेजा, जो इल्म, आपको पता है कि जैसे हार्ट है इट इज द सेंट्रल थिंग दैट कनेक्ट्स, लंग्स जो है वो सेंट्रल है, इसी तरह से इंसान का जो कल्ब है, जो उसका रूहानी जो है वो इट कनेक्ट्स टू अल्लाह सुबहानहु तआला, और वहीं से ईमान जो है उसको वो जिंदगी अता कर रहा है, और उस ईमान की वजह से जो है शरह सदर होती है, देयर इज एक्सपेंशन ऑफ द चेस्ट। जो ईमान जो होता है आपका, इट इज काइंड ऑफ अ लाइट दैट इज गिवन बाय अल्लाह सुबहानहू ताला। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान के बारे में कहा है कि ये कुरान की आयतें जो हैं असल में वो अल्लाह ताला की वो नूर हैं, और ये इन द हार्ट ऑफ द पीपल हु हैव बीन गिवन इल्म।
बल हुआ आयात तुम बयीनात इन फी सुदूर लजीना उतुल इल्म। सूरह अल अनकबूत में आता है कि ये आयात बयीनात हैं, ये क्लियर आयात हैं, फी सुदूर लजीना जिनको इल्म दिया गया, जिनको इल्म दिया गया, जिनको नॉलेज दी गई, तो ये एक नॉलेज जो है ये एक एक्सपेंशन है। तो जिस तरह से अगर आप इमेजिन करें, आपका हार्ट है, दिल है, और दिल से आपने कभी दिल का डायग्राम देखा ही होगा, किस तरह से आर्टरीज और वेन्स जब निकलती हैं और वो पूरी की पूरी एक्सपैंड होती हैं और पूरी लिम्स में, पूरे आपके हाथों की उंगलियों की पोरों तक जो है वो पूरा नेटवर्क जो है वो जा रहा होता है, एंड इट इज प्रोवाइडिंग जो है ब्लड सप्लाई टू ईच एंड एवरी सेल ऑफ द बॉडी। तो वो पूरा का पूरा एक डायग्राम बना होता है जो आपको दिखा रहा होता है कि किस तरह से जो है पूरा ब्लड डिस्ट्रीब्यूशन इज गोइंग थ्रू आउट द बॉडी। इसी तरह से आप इमेजिन करें कि ये इंसान का जो है ये सदर है। इफ यू लुक एट दिस फिगर कि दिस इज वेरी, अगर इसमें अल्लाह सुबहानहु ताला का नूर है, सो दैट नूर इज की वजह से शरह सदर हो रही है, देयर इज एक्सपेंशन ऑफ द चेस्ट, और ये नूर को आप इमेजिन करें कि ये इट इज गोइंग ऑल ओवर इंसान के जिस्म के अंदर, इंसान के तमाम सेल्स के अंदर जो है ये सरायत कर रहा है, ये परमिएट कर रहा है नूर, और उसकी वजह से इंसान जो है इज इन टोटल सबमिशन टू अल्लाह सुबहानहु ताला। और तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अफमन शरह लहु सदरहु लिल इस्लाम, इस्लाम क्या है, सबमिशन है, अल्लाह के आगे झुकना। हमने सूरतुल बकरा में इसका कॉन्सेप्ट पढ़ा था ना, वमन अस्लम वजहहु लिल्लाहि, राइट। तो जिसका अल्लाह ताला ने सदर जो है इस्लाम के लिए खोल दिया है कि अब उसके शरह सदर उसको नसीब हो गई है, वो नूर और इल्म जो है उसके दिल को जो है इस तरह से एनर्जी दे रहा है, इस तरह से इल्यूमिनेट कर रहा है कि अब वो फहुआ अला नूरिन मिन रब्बी, कि वो अब अपने रब की तरफ से एक नूर पर है, उसको एक ऐसी लाइट मिल गई है जो उसके अंदर की इंटरनल लाइट है, और इस इंटरनल लाइट में उसके ऊपर तमाम हकायक जो जिंदगी के हैं जो उससे रिलेटेड हैं, और उसकी अपने रब के साथ उसकी जो रिलेशनशिप है उसके साथ रिलेटेड है उसके ऊपर वाजे हो गए हैं, और ही कैन सी क्लियरली, ही कैन वॉक क्लियरली। जैसे कहते हैं ना, जब इंसान को सांस की तकलीफ होती है तो आपको सांस नहीं आ रही होती, और फिर उसके बाद जो होती है एकदम से आपकी सांस खुलती है, आप कोई कहते हैं ओह आई एम सो ग्लैड आई कैन ब्रीथ, आई वाज सफोकेटिंग। तो ये फीलिंग जो है, अब आप उसको एक स्पिरिचुअल डायमेंशन में देखें तो ये नूर जो है इट ओपन्स अप योर चेस्ट एंड यू कैन सी थिंग्स क्लियरली। इंसान को जो है वो एक इदराक हासिल होता है, एक नॉलेज हासिल होती है, एक मारफत हासिल होती है कि बिकॉज फहुआ अला नूरिन मिन रब्बी, तो वो अब अपने रब की तरफ से एक नूर पर है। और लेकिन जो दिल जो सख्त हो जाते हैं, फवैलु लिल कासियत कुलूबुहुम मिन जिक्रिल्लाह, लेकिन जो दिल जो है सख्त हो जाते हैं कि जिक्रिल्लाह से, कि वो अल्लाह की रिमेम्बरेंस से दूर हो गए हैं, वो अंधेरे में पड़ गए हैं, उलाइका फी दलालिम मुबीन। तो हमें ये पता चला कि ये जो है ये लोग, ऐसा के लोग जो है वो शदीद किस्म की जो है वो गुमराही में है, दलाल मुबीन में है। सो दिस डायग्राम इज लाइक इज टू शो के इसी जिस तरह से एक दिल है, इसी तरह से एक आपका स्पिरिचुअल हार्ट है, और ये स्पिरिचुअल हार्ट की जो लाइट है और इसका जो नूर है इट पेनिट्रेट्स, और इसी की वजह से इंसान जो है सबमिट्स अल्लाह सुबहानहु ताला लिल इस्लाम। तो ये पता चला कि दिस रियल स्टेट फी सुदूर नास इज द मोस्ट प्रेशियस रियल स्टेट इन द वर्ल्ड। सबसे आपको अगर पता करना है कि दुनिया की सबसे कीमती जगह कौन सी है, ये सुदूर नास है, ये सुदूर नास है, क्योंकि ये जगह जो है ये अल्लाह ताला की रिमेम्बरेंस का लोकस है, ये वो जगह है जहां अल्लाह ताला का जिक्र किया जाता है, ये जो है अल्लाह ताला का घर है, अल्लाह की याद है। अब होता ये कि जब रोशनी होगी तो हर चीज जो है वो यहाँ हो जाएगी, ये जो नूर होगा अल्लाह ताला की तरफ से। सो नाउ यू अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ सुदूर इन्नास, के सुदूर इन्नास किसको कहते हैं, तो ये अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूर इन्नास। तो अब हम आते हैं कि वसवसा जो है वो क्या होता है। वसवसा जो है, अरबिक वर्ड वसवसा जो है वो कुरान में जिस तरह से आया है, सूरतुल आराफ में इसका जिक्र है, और वो केस स्टडी हम अगर इफ वी हैव टाइम टुडे वी विल डू इट टुडे इंशाल्लाह।
और वसवसा जो है शैतान की तरफ से होता है या वसवसा जो है वो इंसान की नफ्स की तरफ से होता है. वसवसा में इफ यू लुक एट द वर्ड वसवसा, देयर इज रेपिटेशन इन द वर्ड वस फिर वसा, तो ऑलरेडी इन द वर्ड इट इज इम्प्लाइड कि ये एक रिकरिंग चीज है. अरबी लैंग्वेज में ये बड़ी इंटरेस्टिंग होता है और ये काफी लैंग्वेजेस में होता है कि कोई चीज में रेपिटेशन होती है तो वो बाज़ोकात लेटर्स भी जो है रिपीट होते हैं. जैसे जलजला, जलजला का क्या मतलब होता है कि जलजला का रूट वर्ड होता है स्लिप करना, जल्ला. लेकिन जलजला का मतलब कि बार बार जो है आप गिर रहे हैं, इट इज समथिंग दैट इज शेकिंग यू. जलजला जिसे कहते हैं उर्दू में भी हम, जलजला जो आ जाता है तो बार बार रेपिटेशन. तो वसवसा, तो वसवसा में सबसे पहले देर इज रेपिटेशन इन द वर्ड. सेकेंडली तो वसवसा जो है उसकी उसकी जो रियलिटी है, लेट्स टेक इट लाइक दिस, इट्स अ थॉट. वसवसा जो है वो थॉट है. वो वसवसा कब बनता है एंड वो अच्छा ख्याल कब बनता है? जैसे हमने कहा ना कि ये तो ऐसी जगह है कि ये अल्लाह ताला की रिमेम्बरेंस की जगह है, लेकिन शैतान जो है उस जगह को ऑक्यूपाई करना चाहता है, राइट? तो हम अल्लाह सुभान व तआला की पनाह मांग रहे हैं कि या अल्लाह नो ट्रेसपेसिंग अलाउड, आप जो हैं इस जगह के मालिक हैं, आप हमारे इलाह हैं, ये आपका घर है, आपकी आपकी इबादत का घर है, आप हमारे इलाह हैं, आप हमारे रब हैं, आप ही जो है हमें टेक, आप ही ने हमें देखना है. तो हमने अल्लाह ताला को पुकारा रब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास और हमने फिर पना ली मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास. तो पता ये चला कि हम अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि ये रब, ये कोई ये जगह जो है ये तो आपके लिए मखसूस है, आपकी याद के लिए मखसूस है, और शैतान के शर से जो है हमको पनाह दें. नाउ थिंक अबाउट दिस के अब जो है थॉट जो है, व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ थॉट. दिस इज अ जनरल डायग्राम. थॉट किसे कहते हैं कि कोई भी आपके ख्याल जो दिल में आपके जो आता है उसे आप कहते हैं थॉट. वो अच्छा ख्याल भी हो सकता है, बुरा ख्याल भी हो सकता है. अब क्या होता है कि अगर वो थॉट रिपीटेटिवली आना पड़े, बार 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 वस वसा में, तो नेगेटिव इम्प्लीकेशन है कि वो बार बार आने लगे. तो इससे इट्स कॉल्ड पावर ऑफ सजेशन, राइट? पावर ऑफ सजेशन इज अ वेरी पावरफुल थिंग. सारे एडवर्टीजमेंट जो है हम जो बेजार आ जाते हैं, एक ही दोबारा लोगों को जिंगल्स याद हो जाते हैं एडवर्टीजमेंट के, वो बार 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 दिखाए जाते हैं. तो दैट इज कॉल्ड पावर ऑफ सजेशन. मीडिया यूजेज इट ऑल द टाइम. कि एक अगर किसी कोई कोई झूठ कोई चीज है, कोई प्रोपोगंडा है, उसको इतनी दफा रिपीट करो, इतनी दफा रिपीट करो कि लोगों को यकीन आ जाए. तो दिस इज कॉल्ड पावर ऑफ सजेशन. सो इट इज रिपीटिंग again and again. So ye shaitan is also embarking on the same strategy. So power of suggestion. Aur phir uske baad itna repeat karo ki wo aapka intention ban jaye, ki aap wo kaam karne lag jaye. Phir it changes into action. Action becomes your habit. Habit ki wajah se insaan ka lifestyle jo hai wo define hota hai. Aur lifestyle jo hai finally insaan ki destiny jo hai wo murattab karta hai ki hum kis taraf ja rahe hain. तो ये पूरी एक सीक्वेंस है जो इंसान की पूरी जिंदगी जो है एक वसवसे की वजह से जो है वो अगर वो नेगेटिव है, इफ इट इज कमिंग फ्रॉम शैतान या फिर इविल इंक्लिनेशंस ऑफ द सोल, जो हमारा नफ्स जो है इंसान का नफ्स ही अगर करप्ट हो जाए, तो शैतान ने इतना करप्ट कर दिया कि वो दरवाजा खोल दिया उस इंसान की इन नफसानी ख्वाहिशात का, कि जिन्होंने उसके ऊपर गलबा पा लिया है. तो दैट बिकम्स अ नेगेटिव थिंग. लेकिन इट कैन बी अ पॉजिटिव थिंग टू. कि अगर जिक्र क्या होता है, जिक्र इज रिमेम्बरेंस, बार बार अल्लाह को याद करना, बार बार अल्लाह को याद करना. तो इट कुड बी फ्रॉम द डिवाइन रेल्म, इट कुड बी फ्रॉम द एंजेलिक रेल्म, फरिश्तों की तरफ से जो है आप जो है वो औलिया बन जाते हैं लोगों के. फिर उसके बाद इंसान का जो नफ्स है, दैट गोज थ्रू डिफरेंट फेजेस ऑफ ट्रेनिंग. कि जब नफ्स को जो है जो लोअर इंसान की जो इंक्लिनेशंस होती हैं उससे फ्री कर दिया जाता है, जो नफ्स लवामा बन जाता है, फिर उसके रोकने वाला नफ्स बन जाता है, फिर नफ्सुल मुतमईना बन जाता है जो कि बिल्कुल कंटेंट नफ्स है, जो कि बिल्कुल अल्लाह की इताअत में है. तो उससे जो अगर अच्छे ख्यालात आ रहे हैं और इंसान एज अ रिजल्ट ऑफ दैट बिकम्स गॉड कॉन्शियस, जो तकवा जो होता है, फिर कंटिन्यूसली इंसान का जो की जो हैबिट और इंसान का जो लाइफ स्टाइल और इंसान की जो डेस्टिनेशन है वो गॉड कॉन्शियसनेस की हो जाती है. कि वो इंसान अपने दिल में जो है वो उसको फिर वो नूर अता हो जाता है. तो ये जो है ये सेम जंग है शर और हक
के बीच में के जो है शर इंसान के ऊपर कब्जा पाता है, शैतान इंसान के ऊपर कब्जा करता है इंसान उस रियल स्टेट पे, या फिर इंसान जो है अल्लाह ताला के जिक्र में, अल्लाह ताला की याद में अपने आप को सबमिट करता है, अल्लाह ताला का तक्वा अख्तियार करता है, एंड देन उसके बाद बिकम्स अ गॉड कॉन्शियस पर्सन. ओके, सो यू कैन सी के इट कैन गो बोथ वेज. नाउ अब जो है मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अब हम उसके ऊपर आते हैं कि खन्नास किसे कहते हैं. खन्नास जो है, जैसे मैंने आपको बताया कि जो है एक ऐसा शख्स, ऐसी जात है जो अटैक करती है और वो फिर छुप जाती है, और फिर अटैक करती है और फिर छुप जाती है, यानी वो इस वक्त के इंतजार में है कि इंसान जो है गफलत में जाए, और जब इंसान गफलत की हालत में होगा, जब गफलत की कैफियत में होगा, तो उस टाइम के ऊपर जो है दैट वो अटैक करेगा. तो बेसिकली वसवासिल खन्नास जो है वो ही इज एन ईवल स्ट्रेटजिस्ट. उसका एक अपनी एक मेथोडोलॉजी है, उसकी एक ईवल स्ट्रेटजी है जिसकी वजह से उसने अटैक करना है. नाउ अब वी आर स्टडिंग द नेचर ऑफ वसवसा और उसकी स्ट्रेटजी क्या है. सूरतुल आराफ के अंदर, आराफ के अंदर जब स्टोरी आती है आदम अलैहिस्सलाम की, और इब्लीस को कहा गया कि सिजदा करो, और उसने इनकार कर दिया, और अल्लाह ताला ने उसे कहा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरे सामने जो है ये गुरूर करो कि तुम अपने आप को, उसने कहा कि मैं अपने को बेहतर समझता हूँ, कि मैं अना खैरुम मिन, मैं तो बेहतर हूँ, इसको तो आपने मिट्टी से बनाया, मुझे तो आपने आग से बनाया, मेरा स्टेटस बहुत ज्यादा है. तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम अपने गुरूर की वजह से जो है यू हैव लॉस्ट योर वे, और अब तुम जो हो यू हैव बीन कर्स्ड. तो उसने अल्लाह ताला से वादा क्या किया, उसने कहा क़ाला फबिमा अग़वैतनी, ही अल्लाह ताला को उसने ब्लेम किया. जो आदम अलैहिस्सलाम से जो गलती हुई थी, तो उन्होंने क्या कहा था कि रब्बना ज़लमना अनफुसना, हमने अपने ऊपर जुल्म किया. लेकिन शैतानी जो तरीका था उसका, जो उसके उसने what did he resort to, he said के फबिमा अग़वैतनी, now that you have led me astray, अल्लाह ताला को उसने ब्लेम किया कि आपने मुझे गुमराह किया है, मैंने क्या करना है कि I will certainly sit for them in ambush on your straight path. उसने कसम खाई कि ला उदन्ना लहुम सिरातकल मुस्तकीम, कि definitely मैं इन सिरात मुस्तकीम पर बैठूंगा. ठीक है, फिर उसने कहा शाकिरीन, और आप उनमें से अक्सर को जो है शुक्र गुजार नहीं पाएंगे, और आप उनमें से अक्सर को शुक्र गुजार नहीं पाएंगे. अब ये उसने जो है वादा किया था, तो मेन उसका पर्पस क्या है कि सिराते मुस्तकीम से हटा देना. तो सिराते मुस्तकीम है क्या, जब उसने ये कहा इन में कि वला तजीदु अक्सरहुम शाकिरीन, कि आप उनमें से शुक्र उनमें से अक्सर को शुक्र गुजार नहीं पाएंगे, तो उससे हमें पता चलता है कि शुक्र गुजार होना, अल्लाह का ग्रेटफुल होना इज सिनोनिमस विद बीइंग इन सिराते मुस्तकीम. ठीक है, ये बात जो है ये समझ लें आप. और अल्लाह ताला ने कुरान में कहा फस्कुरूनी अस्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, कि तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूंगा, और मेरा शुक्र अदा करो, एंड डू नॉट बी अनग्रेटफुल टू मी. तो अल्लाह ताला का जिक्र जो है, अल्लाह की जो रिमेम्बरेंस है, जब आप अल्लाह का शुक्र उसी वक्त ही अदा कर सकते हैं ना जब आप अल्लाह को याद करेंगे, वरना तो इंसान कितनी चीजें जो है वो एंजॉय करता है, आपने कोई चीज मुंह में डाली बहुत मजे की, वाह वाह वाह, आप उसी में ही खो गए. लेकिन अगर आप अल्लाह को याद करते होंगे और अल्लाह का जिक्र हम करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे या बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ेंगे, तो हमने एसोसिएट ये किया कि जो चीज मैंने मुंह में डाली उसमें मेरे रब ने कितना अच्छा मेरे लिए जायका रखा, कितनी उसमें अल्लाह ताला ने मेरे लिए तवानाई रखी, कितनी उसने नरिशमेंट रखी, किसने कितने उसने मेरे टेस्ट बर्ड्स बनाई कि जिन्होंने उस चीज को चखा, उसने मेरे जिस्म में ऐसी ताकत रखी कि उस चीज को मैं जो है इंजॉय कर सकूं और वो चीज मेरे मुझे नरिश कर सके. तो एक अल्लाह ताला की याद से और अल्लाह ताला के जिक्र से वी कनेक्टेड टू द मोमेंट इन द प्रेजेंट, वरना तो इंसान एक हीडलेसनेस में है ना, एक हमारी आदतें ऐसी हैं कि हम टोटली गफलत में हैं, हमको ये चीज का हमें एहसास ही नहीं है,
और हम एक हीटलेसनेस में, एक गफलत की हालत में है, लेकिन जब गफलत से निकल कर इंसान अल्लाह ताला के जिक्र के साथ एसोसिएट करता है, तो एक्चुअली इंसान अपने प्रेजेंट मोमेंट में, अपने प्रेजेंट मोमेंट में थ्रू ग्रैटिट्यूड, थ्रू शुक्र अल्लाह ताला के साथ जो है वो कनेक्ट कर रहा होता है. अल्लाह ताला के साथ शुक्र के साथ इन द गिवन मोमेंट कनेक्ट करना जो है वो अल्लाह का जिक्र है. ये सिराते मुस्तकीम है कि इंसान जो है हर चीज को देखे लेकिन हर चीज में अपने रब को देखे. ये शुक्र है, ये सिराते मुस्तकीम है. तो उसने जो वादा किया, उसने कहा कि मैं, मेरा काम जो है डिस्कनेक्ट करना है सिराते मुस्तकीम से. तो उसके जो वसवसे का जो पर्पस है, अब आप ये समझ रहे हैं कि इस वसवसे का मकसद क्या है. ये उसने अपनी स्ट्रेटजी जो है वो सूरतुल आराफ में डिफाइन की है. उसने अपने वसवसे का जो पर्पस है वो उसने डिफाइन किया. उसने कहा कि आई विल कम फ्रॉम देयर फ्रंट, फ्रॉम देयर बिहाइंड, फ्रॉम देयर राइट, फ्रॉम देयर लेफ्ट. ये लफाजी नहीं है, कुरान में कोई चीज लफाजी नहीं है. फ्रॉम देयर फ्रंट, अब आपको पता है जो अल्लाह के जो औलिया जो हैं, उनके बारे में अल्लाह ताला ने क्या कहा है कि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून. ना उनको खौफ होगा ना उनको हुज़्न होगा. और ये वो लोग हैं जो तकवे वाले लोग हैं, जिनको अल्लाह ताला की कॉन्शियसनेस है. नाउ कीप दिस थिंग माइंड, इस चीज को आप ख्याल में रखें और फिर इस आयत को आप स्टडी करें. उसने कहा आई एम गोइंग टू कम फ्रॉम देयर फ्रंट, फ्रॉम देयर बिहाइंड. आपके फ्रंट में क्या होता है, फ्यूचर होता है, या आपके सामने जो फिक्रें होती हैं उसके अंदर इंसान का दिमाग को खपा देना, उसके अंदर ऐसा खौफ तारी कर देना अबाउट द फ्यूचर. खौफुन अलैहिम, इन से निकाल कर उनको खौफ में डाल देना फ्यूचर के, और उसके ऊपर जो है इंसान को मूव अवे फ्रॉम द फ्यूचर. इंसान को जो है एंग्जाइटी भी, नेगेटिव भी हो सकती है, या फिर इंसान की जो ये जो वसवसे का जो ताल्लुक है, वसवसे जो होते हैं वो दो पैटर्न के होते हैं. वसवसे बाय देमसेल्फ भी बाइपोलर होते हैं. वो शैतान जो है वो देखता है इंसान जो है वो किस स्टेज में अपनी जिंदगी के, क्या इंसान जो है वो कमजोरी के स्टेज में है या स्ट्रेंथ के स्टेज में है, क्या वो फिरौन है या फिर वो जो है कि वो बनी इसराइल की तरह जो है टोटली ब्रोकन अप है, जब वो फिरौन के जुल्म में थे. अगर इंसान जो है वो फिरौनियत में है तब तो उसको आगे के बड़े वो सब ख्वाब दिखाएगा, उसको उसके अंदर किबर और नार्सिज्म और इस तरह की जो है वो चीजें जो है वो इंट्रोड्यूस करेगा, जिस तरह से लोग जो है खुदा बन बैठते हैं और अपने बारे में जजमेंट्स देना शुरू कर देते हैं और समझते हैं कि उनका फ्यूचर जो है वो बड़ा खूबसूरत है. हमें तो लन तमस्सन नारु इल्ला अय्याम मदूद, हमें तो जहन्नुम की आग छुए ही नहीं, हम तो जो है फलाने और फलाने हैं, और लाइक यू नो के जन्नत और दोजख में भी दाखिल होने का लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हुदा व नसार. हमने पढ़ा था कि कोई नहीं जन्नत में एंटर हो सकता अनलेस के यहूदी हो कि नसरानी हो. तो ये कहा है, ये इंसान को अपनी जिसे कहते हैं कि एक सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स में, जो शैतान की तकबर में जो है मुब्तला कर दिया. दिस इज अबाउट द अदर एस्पेक्ट. लेकिन अगर इंसान गिरा हुआ है तो उसको मायूसी के उसमें डाल देना, मायूसी अबाउट द फ्यूचर, देर इज नो होप, देर इज नथिंग एल्स. तो इंसान जो है उन वसवसों में अपने फ्यूचर की वजह से, फ्रॉम वट एवर इज इन फ्रंट ऑफ हिम, फिर फ्रॉम द बिहाइंड. बिहाइंड क्या होता है इंसान का, या अगेन इट इज बाइपोलर के, ये भी दो तरीके से आप समझ सकते हैं कि अगर इंसान गुरूर में है तो हम फलाने एंड फलाने हैं, दिस इज हु वी आर, हमारी तो रेस ये है, हमारा तो नेशनैलिटी ये है, हम तो इस फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, हम जो है नथिंग कैन हार्म अस, हमारे साथ यू नो. तो इंसान जो होता है उस गुरूर में रहता है. तो अल्लाह ताला ने कहा तिलका उम्मतुन कद खलत, तुम किन लोगों को लेकर जो है बोस्ट कर रहे हो, वो गुजर गए जिन्होंने अच्छे काम किए थे, और तुम जो हो तुमसे तुम्हारे अमाल का हिसाब लिया जाएगा. या फिर इंसान जो है इन द हुज़्न में है, अपने पीछे के पास में इतना डिप्रेशन है, इतना गम है कि इस्तिग़फ़ार, आप समझते हैं कि इस्तिग़फ़ार से भी कोई चीज़ करेक्ट नहीं हो सकती, लाइक अल्लाह की मर्सी को भी जो है लिमिट कर लिया, इंसान को मायूसी के उसके आलम में डाल दिया है. सो ही इज अटैकिंग फ्रॉम बिहाइंड. तो पास्ट फ्यूचर में या फिर जो है इन द पास्ट, इन तमाम चीजों के भूत इंसान के सर के ऊपर वसवसों की तरह जो है उसने थोप दिए हैं, और इंसान उस प्रेजेंट मोमेंट में टू बी एबल टू कनेक्ट टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला थ्रू ग्रेटिट्यूड, ही इज बीइंग डिप्राइव्ड. नाउ व्हाट अबाउट फ्रॉम देयर राइट एंड फ्रॉम देयर लेफ्ट. आपको पता है कि अस्हाबुल यमीन और अस्हाबुल शिमाल, कुरान में भी कॉन्सेप्ट है कि राइट साइड
में से जो है इंसान के जो है अच्छे काम करने की इंक्लिनेशन होती है, मतलब फिगरेटिवली लेफ्ट साइड असहाबु शिमाल उनको कहा जाता है कि हु एंड अप ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ द आयल, जिन्होंने गलत काम किए थे. तो फ्रॉम द लेफ्ट तो बहुत आसान है कि इंसान को गुनाह की तरफ जो है धकेलता चला जाए, वसवसे जो है गुनाह की तरफ, इवल इंक्लिनेशंस जो है आप गुनाह के दलदल में उतरते चले जाएंगे, उतरते चले जाएंगे तो एक अंधेरा दर अंधेरा दर अंधेरा जो है उसमें हम इंसान जो है वो उतरता चला जाएगा. और आपको पता है कि ये वसवसे जो होते हैं इसकी एग्जाम्पल जो है वो इस तरह से है कि जैसे आप कभी देखा है कि जो कहीं पर रोचिस की इन्फेस्टेशन हो जाए, सारे रोचिस कब निकल कर आते हैं? रात के अंदर निकल कर आते हैं. सारे कॉकरोच होते हैं जैसी लाइट ऑन होती है सब अपनी अपनी जगह पर जो होते हैं वो साइलेंट हो जाते हैं और या भागना शुरू कर देते हैं क्योंकि लाइट आ जाती है. और इनकी सारी एक्टिविटीज जो होती है वो रात के अंदर के अंधेरे में होती है. तो ये वसवसे भी जो होते हैं इंसान के दिल पर इसी तरह से कब्जा करते हैं जैसे ये रोचिस होते हैं. तो जब अंधेरा बढ़ता चला जाता है ये रोचिस की इन्वेस्टेशन जो है इतनी बढ़ती चली जाती है कि जो है कि इंसान सुभान अल्लाह उन वसवसों में घिर कर जो है वो खत्म हो जाता है. तो फ्रॉम द लेफ्ट इज द डिस्कनेक्ट जो गुनाहों की दलदल. नाउ व्हाट फ्रॉम द राइट? अगर इंसान अच्छे काम कर रहा है, कोई नेक इंसान है, कोई कोशिश कर रहा है कि अच्छे काम करे, तो शैतान कम्स चेंजेस द डायरेक्शन एंड कम्स फ्रॉम दैट साइड. तुम तो बहुत ही मुत्तकी हो, तुम तो बहुत परहेजगार है, दूसरे लोगों को देखो, तुम्हारा हज और उमरा देखो और लोग तो देखो सेल्फी ले रहे हैं, वो तो ये कर रहे हैं, तुम अपनी इबादत देखो माशाल्लाह, तुम्हारा तो खुशु जो है क्या मैं हाथ चूमता हूँ तुम्हारे. पूरी दुनिया को जो है तुम्हारी वो कदर करनी चाहिए कि किस कदर तुम मुत्तकी हो. तो रियाकारी का दरवाजा खोलना, खुद पसंदी का दरवाजा खोलना, अपनी इबादत ही जो है इंसान की इबादत खुद एक तरह का पर्दा बन जाए जो उसके और उसके रब के बीच में हायल हो गया है. इबादत बाय इटसेल्फ इज नॉट द मींस. इबादत तो एक जरिया है अल्लाह ताला की तरफ पहुंचने का, लेकिन अगर इबादत को ही किसी ने खुदा बना लिया है तो फिर तो हम इधर ही रुक गए ना. हमारी ईगो की बूस्ट के लिए इबादत ही काफी है. मैंने इतने उम्रे कर लिए, मैंने ये कर लिया, मैंने वो कर लिया, मैंने वो कर लिया, तो लाइक यू नो अगेन मैंने अपने ईगो को बड़े अच्छे खूबसूरत मेडल्स पहुंचा दिए. तो ही चेंजेस द डायरेक्शन फ्रॉम द राइट साइड ही अटैक्स. सो फ्रॉम द फ्रंट फ्रॉम द बिहाइंड. तो ये टोटल जो डिस्कनेक्ट है इज टू रॉब द पर्सन टू बी इन द प्रेजेंट मोमेंट वेयर ही इज गोइंग और शी इज गोइंग टू कनेक्ट थ्रू ग्रेटिट्यूड. तो वो जो एक जो है ये सिरात मुस्तकीम से. तो इसलिए उसने कहा कि वला तजीदु अक्सर हम शाकिरीन, कि आप उनमें से जो है शुक्रगुजार लोगों को नहीं पाएंगे. तो हमारे अंदर जब इरिटेशन और इरिटेबिलिटी और जब जो बेचैनी और जो वैक्यूम और ये सारी चीजें क्रिएट होती हैं जिसकी वजह से हम अपने प्रेजेंट मोमेंट में जो गिवन नेमतें होती हैं उनको अप्रिशिएट नहीं करते, तो वो असल में वसवासिल खन्नास का जो है गलबा होता है और एक वैक्यूम क्रिएट हो गया होता है क्योंकि वो लाइट नहीं होती है, वो नूर नहीं होता है जिसमें हम हकायक को सही तौर पर पहचान सकें. और कितनी दफा होता है जिंदगी में कि इंसान जो होता है उन वसवसों में, चाहे जो इविल इंक्लिनेशंस हैं, दूसरों के बारे में ख्यालात, दूसरों के बारे में वसवसे, कंटिन्यूसली शैतान आकर पिंच कर रहा है कि वो फलाना ऐसा है, फलानी दिस एंड दिस एंड दिस एंड दिस, हम उसके अंदर इंडल्ज करते रहते हैं एंड वी आर डिप्राइव्ड. सबसे बड़ी हमारी डिप्रिवेशन जो होती है, सबसे बड़ा जो गम होता है वो ये होता है कि हम अपने रब को उसके साथ हमारा डिस्कनेक्ट हो जाता है. दैट इज द ग्रेटेस्ट सैडनेस ऑफ दैट मोमेंट इज कि हम ये दिल, ये जो जहन जिसको अल्लाह ताला के साथ ट्यून इन करना था, जिसको अल्लाह ताला के साथ जुड़ना था, उसके साथ कट गया. जब उसके साथ कट गया तो फिर क्या बचा? फिर क्या बचा? जो अर्रहमान है, अर्रहीम है, अल्वहाब है, जो एक एक सेकंड में मेरी आवाज सुनने वाला है, जो मुझे जानने वाला है, मुझे पहचानने वाला है, मुझे समझने वाला है, मैं मांगू तो भी वो समझता है, मैं ना मांगू तो भी वो समझता है, मुझे क्या चाहिए उसे मालूम है, मुझे क्या नहीं चाहिए उसे मालूम है. मैं अगर उससे ही कट गई, जो मेरी सोर्स ऑफ लाइफ है, किसी ने आपकी ऑक्सीजन बंद कर दी, किसी ने आपके दिल को रोक दिया धड़कने से, ये वही हाल नहीं है तो और क्या है? इसीलिए तो हम अल्लाह से वी आर बेगिंग हिम, قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ, بار بار اللہ کو پکار رہے ہیں, یا رب اگر یہ اگر آپ نے نہیں بچایا ہمیں تو ہم تو ختم ہو جائیں گے, کیونکہ وی آر سیپریٹڈ فرام آر سورس آف لائف.
अल-हय्यु अल-क़य्यूम से हम निकल गए, अब जो मेरे दिल को जिंदगी दे रहा है, जो मेरे दिल को नूर अदा कर रहा है, उससे मैं कट गई तो फिर मेरी क्या जिंदगी। कोई दरख्त अपनी रूट से ही कट जाए तो वो कितना देर खड़ा रहेगा। कोई जो अगर तमाम के तमाम प्लैनेट जो है वो सूरज की गिर जो है उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स में जो है वो तैर रहे हैं, वो सूरज अगर एक सेकंड के लिए वहां से आप हटा दें तो सबके सब फिक कर, कितनी भी बड़ी प्लैनेटरी बॉडीज हो वो सबके सब फिक कर तबाह नहीं हो जाएंगी इफ दे आर टेकन आउट ऑफ दैट। तो ये हमारी हकीकत है, ये हमारी सेंट्रलिटी है कि जिसके साथ हमें कनेक्ट करना है। इसलिए दिस इज द मोस्ट प्रेशियस पीस ऑफ रियल स्टेट, ये सुदूर इन्नास। एनीवे, सो अब इसकी जो एक केस स्टडी जो है, लेट्स जस्ट गो थ्रू दैट टू इंशाल्लाह। सूरतुल आराफ में कि जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तुम जो है जन्नत में तुम्हें रहना है और उस दरख्त के नजदीक जो है नहीं जाना है, तो वहां पे जो वर्ड आया फवसवसा लहुमुश शैतानु लियुबदिया लहुमा मा वूरिया अनहुमा मिन सौआतिहिमा, देन दैट सैटन व्हिस्पर्ड टू देम सो दैट ही माइट एक्सपोज टू देम देयर शेम एंड दैट वाज हिडन फ्रॉम देम एंड ही सेड योर लॉर्ड हैज नॉट प्रोहिबिटेड दिस ट्री फॉर यू बट to avoid you or becoming angels or becoming eternal. तो उसने आकर क्या delusion of grandiosity या भी tactics of शैतान जो है आप देखें कि वसवसा जो negative sense में है वो क्या है। Okay, के delusion of grandiosity इसने क्या डाला कि तुम्हारे रब ने इसलिए तुम्हें मना किया है अगर तुमने इसका जो फल खाया तो तुम जो हो या तो तुम जो फरिश्ते बन जाओगे, तुम्हें हमेशा की दायमी जिंदगी जो है वो अता कर दी जाएगी। तो जो वसवसा जो शैतान का होता है व्हेन इट कम्स, एक तो हेस्ट में इंसान को जो आकर वो चाहता है कि वो गुनाह का इर्तिकाब करे, दूसरी बात ये कि उसको सब्ज बाग दिखाए जाते हैं इंसान को कि तुम ये करोगे तो ये से ये हो जाओगे। इस चीज के ऊपर आपको पता है कि पूरी की पूरी जो है आपकी एडवर्टाइजमेंट की जो वो इंडस्ट्री है उसी के ऊपर वो करती है कि लाइक तो कभी कोई चीज सेल करनी होती है, फॉर एग्जाम्पल कोई एक छोटा सा कोई एक कोई एक हीटर भी सेल करना है, कोई कोई घर की प्रोडक्ट भी सेल करनी है, दिस शो सम काइंड ऑफ अ वेरी पीसफुल एटमोस्फियर, कोई इतनी खूबसूरत कोई जन्नत बना के दिखाएंगे, कोई ड्रिंक सेल करना है तो ऐसे मतलब एक दिखाएंगे, एक पूरे का पूरे एक दिमाग में इंसान के एक ऑरा जो होता है वो सेल किया जाता है कि अगर तुम इस चीज को बाय करोगे तो तुमको ये हैप्पीनेस जो है ये मिलेगी। ये एक मार्केटिंग टैक्टिक है, लेकिन ठीक है, देयर इज इट हैज अ वैलिड प्लेस, लेकिन मैं शैतान के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रही हूं कि ऑब्वियसली इट हैज नो वैलिड प्लेस। वो आपको एक झूठी जन्नत जो होता है वो बेच रहा होता है, ये कोई गुनाह का इर्तिकाब करोगे अगर ये कुछ तुम गलत काम करोगे तो तुमको ये तुम्हें एक झूठी जन्नत का जो है एक सब्ज बाग जो है उसे दिखाया जा रहा है इंसान को। और के तुम जबकि इंसान ये भूल जाता है कि असल जो जात है जो कि जिसके साथ मेरी जन्नत एसोसिएटेड है, जो जिंदगी देने वाली जात है, वो तो अल्लाह की जात है, अल-हय्युल क़य्यूम तो वो है, उसी के साथ है। कोई चीज को छोड़ कर कोई चीज से मुझे दूर जा कर कितनी देर की जन्नत मिल सकती है, जबकि अल्लाह सुब्हानहु तआला इज द वन हु इज द सोर्स ऑफ लाइफ, राइट। तो delusions of grandiosity, फिर उसके बाद क्या है, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ, फिर उसने कसम खाई इन दोनों से, मैं तुम्हारा सिंसियर एडवाइजर हूँ। तो ये जो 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 वसवास खन्नास है कि आपको लगेगा कि ये तो बड़ी सिंसियरिटी वाली बात है, हाँ ये तो जरूर सच है, ये जरूर सच, इसने मुझे बात बताई है कि इसके बारे में फलां फलां के बारे में और फलां फलां, तो दिल जो है उसकी तरफ फौरन जो है वो रागिब होगा कि सुभान अल्लाह के वकासम हुआ इन्नी लकुमा लमिन नासिहीन। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट जो तो डिसेप्शन हुआ कि उसको धोखा दिया गया कि बहुत वो जिसे कहते हैं कि जो वुल्फ इन शीप्स क्लोथिंग के वो अपना जो है लिबादा पहनकर आया नसीहत करने वाले का, नासिह बन के, द वन हु इज वेरी सिंसियर टू यू, वो बनकर आया और उसने आके डिसीव करने की कोशिश की। फिर उसके बाद जो वर्ड अल्लाह ताला ने कहा कि फदल्लाहुमा बिगुरूर, और उसको जो है गुरूर का जो वर्ड है जो उर्दू में हम कहते हैं ना घमंड करना, प्राइड होना, गुरूर का वर्ड जो है वो डिसेप्शन से है,
इसका जो रूट वर्ड है अरबी में उसका मतलब होता है गर्रा, का मतलब होता है किसी को डिसीव करना। तो इंसान जब गुरूर करता है, जब अपने आप को समझता है कि आई एम सो एंड सो, तो आप सिर्फ अपने आप को डिसीव कर रहे होते हैं। इंसान की रियलिटी जो है वो चेंज नहीं होती, जस्ट बिकॉज हम कुछ भी किसी भी किस्म का ताज सर पे पहनकर बैठ जाए डजंट मीन के हम वो बन गए हैं। तो फदल्ला हुमा भी गुरू, फदल्ला हुमा जो दल्ला हुमा का जो वर्ड है उसका जो मीनिंग होता है वो होता है कि स्लोली किसी चीज को, जैसे कुएं के अंदर जो है, यही वर्ड जो है सूरह यूसुफ में आया है, जब कुएं के अंदर जो एक वो जो बर्तन जो होता है, जो डोल जो होता है, जो डाला जाता है टू ड्रॉ वाटर आउट, तो वो स्लोली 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 नीचे जो है वो डाला जाता है। तो फदल्ला हुमा अभी गुरूर के आहिस्ता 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 करके, लाइक स्लो पॉइजनिंग, दैट इज वन ऑफ द टैक्टिक्स। सो ही कम्स डिल्यूजन्स ऑफ ग्रैंडियोसिटी के साथ, डिसेप्शन के साथ, फिर उसके बाद स्लो पॉइजनिंग की, और फिर उसके बाद उनसे जो है जब गलत काम हो गया तो अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने तुम्हें बताया नहीं था कि शैतान जो है वो तुम्हारा क्लियर एनिमी है, वो तुम्हारा जो है सही अदू मुबीन है। सो एनीवे, सो दिस इज द केस स्टडी दैट कम्स इन सूरतुल आराफ वसवासिल खन्नास। तो बहरहाल, सो दिस इज द एंटायर सूरा कुल अऊज़ु बिन्नास से लेकर जो है मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। और ये शैतान जो होते हैं फिर इंसान के अंदर, इंसान को इतना बदल देते हैं, इंसान के नफ्स को इतना अल्टर कर देते हैं, इंसान की फितरत को इतना अल्टर कर देते हैं कि इंसान बाय हिमसेल्फ बिकम्स एन एजेंट ऑफ शैतान। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा मिनल जिन्नति वन्नास, कि फिर ऐसे भी शैतान हो सकते हैं वसवासिल खन्नास जो कि इंसानों में मौजूद हैं, जो ईवल स्ट्रेटजिस्ट बन जाते हैं। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि बी हीटफुल, देयर इज अ पीस ऑफ फ्लैश इन योर बॉडीज दैट व्हेन इट इज वेल द रेस्ट ऑफ यू इज वेल, and when it is sick the rest of you is sick, know that this is the heart. To ye jis tarah se physical heart hai isi tarah se aapka spiritual heart hai, aur spiritual heart jo hai subhanallah uski sehat zyada important hai kyunki us par hamari daimi zindagi jo hai eternal life usi ke upar dependent hai. Otherwise हसन बसरी रहमतुल्लाह उनका एक कॉल है कि व्हाट इज दिस वर्ल्ड बट अ ड्रीम बट अ स्लीपर सीज, ही डिलाइट्स इन इट फॉर अ फ्यू मोमेंट्स एंड देन वेक्स अप टू फेस रियलिटी। अदरवाइज वसवासिल खन्नास में इंसान घिर जाए और इसी गफलत में अगर जिंदगी गुजर जाए तो ये दुनिया जो है वो कुछ नहीं है सिवाय एक ख्वाब के। और जब इंसान की आंखें उस वक्त खुलती हैं जब इंसान की मौत आती है और तमाम चीजें जो हैं उसके सामने आश्कारा हो जाती हैं, तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमको वो नूर अता करे हमारे दिल को, हमारे कुलूब को, हमारे सुदूर को, कि जिसकी वजह से तमाम हकीकत हम पर दुनिया में ही आश्कारा हो जाए और हम अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल कर सकें। और अल्लाह सुभान ताला का कुर्ब जो है, अल्लाह ताला की रजा जो है, अल्लाह ताला के साथ अलाइन करना जो है, अल्लाह ताला की उबूदियत जो है, वो हमारी हकीकत है। और अल्लाह सुभान ताला हमें इस हकीकत को देखने, इसको समझने, इस पर अमल करने की तौफीक अता करे, और जो बातिल है उसको देखने समझने और उसे इज्तनाब करने की तौफीक अता करे। जज़ाकअल्लाह खैर, आई विल स्टॉप हियर।